वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू स्टूडेंट्स. दिस इज़ योर रिविज़न क्लास ऑफ सिविक्स. यू ऑलरेडी नो दिस इज़ चैप्टर नंबर 2. एंड सिंस दिस इज़ द चैप्टर ऑफ अंडरस्टैंडिंग सेक्युलरिज्म इन विच फर्स्ट क्वेश्चन इज लिस्ट द डिफरेंट टाइप ऑफ रिलीजियस प्रैक्टिसेस दैट यू फाइंड इन योर नेबरहुड. आपके नेबरहुड में डिफरेंट रिलीजियस प्रैक्टिसेस कौन कौन सी होती हैं, लाइक डिफरेंट फॉर्म ऑफ प्रेयर्स, worship of different god, sacred sites, different kind of religious musics and singings. All this comes under religious practices. So does this indicate freedom of religious practice? First of all, your first question is ki what kind of different type of religious practice you find in your neighborhood. You can write here that ki there are 4 kinds of religion, living Buddhism and Jainism. आप ऐसा बोल सकते हैं, clear? So number 1 is neighborhood में you can say here कि Hinduism form of prayer. What is the form of prayer of Hinduism? They do prarthna, they do geet, sangeet, music, ठीक है, worship of different gods. They have different god and goddess. Sacred sites is their temple. Sacred sites is temples. Religious music, bhajan, kirtan and singing. So it's all about the Hinduism, but there is also a Muslim community that prayer, that do namaz in 5 times a day and worshiping their Allah, not by taking the idols of the taking the images of the idols. They just offer joining their hands, ठीक है, offer their prayers by joining their hands. This is their own religious practice. This is his own practice, ठीक है. Sacred site में mosque and religious music में Sufi that they used to play. Sikhism, you already know, Sikhism is Guru Granth and the sacred site is Sikh ka, where it is, where the Sikh used to go for the worship, Gurudwara, ठीक है, and they celebrate Guru Nanak Jayanti, that is the holy day that we celebrate because of the Sikhism, ठीक है. So this all are the different forms of religious practices that the people do in our neighborhood. Number 2 is, will the government intervene if some religious group says that their religion allow them to practice infanticides? अगर कोई इन्फेंटिसाइड को प्रैक्टिस कर रहा है, डू यू नो व्हाट इज़ इन्फेंटिसाइड? किलिंग ऑफ इन्फेंट्स, इट्स नोन एज इन्फेंटिसाइड्स. तो अगर कोई हमारे आसपास ही कुछ रिलीजियस ग्रुप जो है वो कहते हैं कि हमारा रिलीजन अलाउ करता है इन्फेंटिसाइड की प्रैक्टिस करने के लिए, तो क्या यहाँ पे गवर्नमेंट का इंटरवेंशन होगा? क्योंकि गवर्नमेंट तो कहते हैं कि एवरीवन हैज़ देयर चॉइस, एवरीवन हैज़ फ्रीडम ऑफ रिलीजन. तो व्हाट द गवर्नमेंट विल डू? Will he intervene? Yes, definitely. Because infanticides comes under the, you have the freedom of religion. It doesn't mean ki you will do infanticides. ठीक है, तो आप क्या करेंगे? तो यहाँ पे क्या होगा कि freedom of expression का आप misuse नहीं कर सकते, freedom of religion का misuse नहीं कर सकते. You already know there is a right to life. एक right to life होती है, जीवन जीने का अधिकार. तो उसमें किसी बच्चे को, infant को kill करना, killing of infants, this is a type of crime that you do. And here, if you do this, it means you are violate fundamental rights. So the government will intervene if some religious group practice this type of activity. Number 3, complete the table. One religious community does not dominate another. This is your question. एक religious community दूसरे community को dominate नहीं करती है. Why is this important? ये important क्यों है? Obvious सी बात है, to protect fundamental rights. Because of to protect fundamental rights and to freedom of religion.
ये इम्पॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि हमारा फंडामेंटल राइट हमें कहता है कि आप किसी भी कम्युनिटी को डोमिनेट नहीं कर सकते हैं, रिलीजियस कम्युनिटी को। इससे आप फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करेंगे, आपके पास फ्रीडम ऑफ रिलीजन है। क्लियर? नंबर टू, द स्टेट एंड हियर सेम नेक्स्ट क्वेश्चन इज एग्जाम्पल ऑफ अ वायलेशन ऑफ दिस ऑब्जेक्टिव। आप कोई एग्जाम्पल ऐसा दे सकते हैं क्या, कभी किसी ने, किसी रिलीजियस कम्युनिटी ने दूसरे को, दूसरी रिलीजियस कम्युनिटी को डोमिनेट किया है? इज देयर एनी एग्जाम्पल यू हैव क्लास एट्थ? यस, देर वॉज अ बाबरी मस्जिद। बाबरी मस्जिद जब बना था तो उसको डिमोलेट किया गया, उसका डिमोलेशन हुआ था। कब हुआ था? अराउंड 1992। ठीक है, तो बाबरी मस्जिद से पहले ऐसा कहा जाता था कि वहाँ पे अयोध्या राम मंदिर था, तो उन्होंने राम मंदिर को वहाँ से डिस्ट्रॉय किया था। तो इस तरह से एक रिलीजन दूसरे रिलीजन को क्या करती है, डोमिनेट करने की कोशिश करने के लिए वहाँ पे उनको उनको उनके जो रिलीजियस साइट होते हैं उसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करती है अपनी डोमिनेंसी को दिखाने के लिए। नंबर टू, द स्टेट डज नॉट इन्फोर्स एनी पर्टिकुलर रिलीजन नॉर टेक अवे द रिलीजियस फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल्स। स्टेट कोई एक पर्टिकुलर रिलीजन इन्फोर्स नहीं कर सकता है, ना ही किसी इंडिविजुअल की फ्रीडम को ले सकता है। ऐसा वो क्यों करता है, ये इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि फंडामेंटल राइट्स में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ आइडियल्स सेट किए गए हैं, उस आइडियल्स को अपहोल्ड करने के लिए, डेमोक्रेसी की प्रॉपर स्मूदनिंग के लिए, प्रॉपर अच्छे से रन करे उसकी स्मूदनिंग के लिए, ठीक है, ये जो है स्टेट वहाँ पे क्या कर सकता है, इन्फोर्स नहीं कर सकता है। और इससे क्या होगा कि क्योंकि एवरी वन हैज़ देयर चॉइस ऑफ रिलीजन, तो स्टेट डज नॉट इन्फोर्स एनी पर्टिकुलर रिलीजन। आप एक एग्जांपल दीजिए क्या अभी ऐसा कुछ हुआ है। हमने इस बुक में देखा था, देर इज़ एन एग्जांपल ऑफ फ्रांस। फ्रांस बैंड हेड स्कार्फ इन 2004 इन देयर कंट्री, एंड आल्सो टर्बन, कि टर्बन जो है पब्लिक प्लेसेस पे कोई यूज़ नहीं करेगा। तो क्या हुआ कि आपने किसी की जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स थी उसको आपने क्या किया, उसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की, ठीक है, उसको बैन करने की कोशिश की। सो नंबर थ्री इज़ दैट सम मेम्बर्स डू नॉट डोमिनेट अनदर मेम्बर ऑफ द सेम रिलीजियस कम्युनिटी। कुछ मेम्बर्स अपने ही रिलीजन में दूसरे लोगों को, जैसे हिंदुइज़्म, हिंदुइज़्म में ही डोमिनेट नहीं करते हैं। तो ऐसा क्यों होता है भाई? सीधी सी बात है कि फंडामेंटल राइट्स हमें ये अलाउ नहीं करती है। अगर हम ऐसा करते हैं तो क्या होगा, इंडिविजुअल की जो फ्रीडम है ऑफ रिलीजन वो क्या होगा, वो एक्सप्लॉइट होगी। एग्जांपल्स के तौर पे हम देख सकते हैं कि क्रिश्चियनिटी में आप देखो कि प्रोटेस्टेंट एंड कैथलिक दो कैटेगरीज है, मुस्लिम में देखिए शिया एंड सुन्नी दो कैटेगरीज है, हिंदुइज्म में आप देखो अपर कास्ट लोअर कास्ट दो कैटेगरीज है। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर आप हिंदुइज्म में ही अनटचेबिलिटी को या अपने ही ग्रुप रिलीजियस कम्युनिटी में आप प्रैक्टिस करते हैं तो ये क्या होगा, वॉयलेशन होगा, ठीक है। तभी तो इंडिया इज़ अ सेकुलर कंट्री। लुक अप द एनुअल कंट्री कैलेंडर ऑफ हॉलीडेज ऑफ योर स्कूल। अपने स्कूल के एनुअल कैलेंडर को चेक करिए, हाउ मैनी ऑफ देम पर्टेन टू डिफरेंट रिलीजन्स, वॉट डज दिस इंडिकेट। आप एनुअल कैलेंडर ऑफ हॉलीडेज चेक करके आप ये बताओ, एनुअल कैलेंडर ऑफ हॉलीडेज चेक करके देखो कि कितने ऐसे रिलीजन्स हैं जिसमें छुट्टी मिलती है। हिंदुइज़्म का देखो तो आपको छुट्टी मिलती है दिवाली में, मुस्लिम में जब आपका ईद आता है तब पब्लिक हॉलीडे होता है, सिखिज़्म में गुरु नानक बर्थडे पे छुट्टी होती है, क्रिश्चियनिटी में क्रिसमस पे हॉलीडे होता है। ऐसा क्यों है, क्योंकि एवरी रिलीजन इन दी डेमोक्रेटिक कंट्री हैव देयर चॉइस टू सेलिब्रेट देयर फेस्टिवल्स। इससे इनइक्वालिटी नहीं आएगी, इससे सबको मौका मिलेगा डेमोक्रेसी में अपने चॉइस से रिलीजन को सेलिब्रेट करने का। फाइंड आउट सम एग्जाम्पल ऑफ डिफरेंट व्यूज विद इन द सेम रिलीजन, मतलब फाइंड आउट सम एग्जाम्पल्स ऑफ डिफरेंट व्यूज विद इन द सेम रिलीजन। एक ही रिलीजन में अलग अलग व्यूज आते हैं, जैसे अभी मैंने बताया कि अपर कास्ट एंड लोअर कास्ट में अनटचेबिलिटी को लेकर बहुत सारे इशूज़ आते हैं, ठीक है, तो वो क्या होता है,
तो मतलब कि एक ही कैटेगरी में इश्यूज हैं, इट मीन्स कि दिस इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ डिफरेंट व्यूज विद इन दी सेम रिलीजन. ओके, एंड क्वेश्चन नंबर 6, यू विल डू इट योर सेल्फ, थिंक एंड डू इट. सो दिस इज ऑल अबाउट द चैप्टर. ओके, एंड क्लास यू ऑल विल रिवाइज योर चैप्टर नंबर 3, चैप्टर नंबर 4 दैट कम्स इन योर हाफ ईयरली पेपर. सो थैंक यू सो मच.